दबाव, यानी मेंटल स्ट्रेस आज के दौर के सबसे बड़े मसाइल हैं ये इंसान को उसकी सलाहियतों और जिंदगी के मकसद से दूर कर देता है इस्लाम में मायूसी सिर्फ एक नफ्सियाती कैफियत नहीं बल्कि ईमान का एक संगीन चैलेंज है अल्लाह ताला की रहमत से मायूस होना एक ऐसी गुमराही है जिससे अल्लाह ने वाजह तौर पर मना फरमाया है कुरान मजीद में अल्लाह ताला की रहमत से मायूस होने को सख्ती से रोका गया है मायूसी दरअसल इस बात का एतराफ़ है कि अल्लाह की कुदरत और रहमत महदूद है जुमर की आयत नंबर तेरेपन में अल्लाह ताला, ताला फरमाते हैं अला इबादीनाशरफुआलाफुम ला मिन रहमतिल्लाही फ़ूर तर्जमा कह दो कि मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की है अल्लाह की रहमत से मायूस न हो जाओ यकीनन अल्लाह सारे गुनाह माफ़ कर देता है वो यकीनन बड़ा बख्शने वाला बहुत रहम करने वाला है ये आयत मायूसी के अंधेरे में सबसे बड़ी रोशनी है ये बंदे को याद दिलाती है कि चाहे हालात कितने ही ख़राब क्यों ना हों अल्लाह की रहमत हमेशा गालिब रहती है जहनी दबाव और मायूसी की बुनियाद दो तरफा होती है ये हमारी अंदरूनी कमजोरियों और बैरूनी दुनिया के रवैयों के टकराव से पैदा होता है हम माजी की गलतियों को बार बार याद करते हैं या मुस्तबल के अनजाने खदशात में गुम रहते हैं ये मुसलसल सोच दिमाग को आराम नहीं लेने देती और परेशानी यानी एनजाइटी को मुस्तकिल हालत बना देती है जब हम अपनी ख़ुशी का इहसार दूसरों की तारीफ या मंजूरी पर रखते हैं और ख़ुद को नाकाम या नालायक कहते हैं तो हर छोटी नाकामी हमें शदीद मायूसी की तरफ धकेल देती है छोटी सी बात पर शदीद रद्दमल देना या ज़रूरी कामों को टाल मटोल करके आखिरी वक्त में खुद पर दबाव डालना हमारी जाती खराबियों की सबसे बड़ी मिसाल है हम हर चीज़ में कमाल चाहते हैं और ये नहीं मानते कि दुनिया में कोई चीज़ मुकम्मल नहीं है इस वजह से मामूली नाकामी भी बड़े दबाव का बायस बनती है सोशल मीडिया पर दूसरों की सिर्फ बेहतरीन हाईलाइट से अपनी जिंदगी का मुआजना करना जिससे हसरत और मायूसी पैदा होती है कि हम कहीं पीछे रह गए हैं इंसान का ये यकीन कि वो तमाम बैरूनी हालात यानी लोगों का रवैया या किस्मत को कंट्रोल कर सकता है जब हालात उसकी मर्जी के मुताबिक नहीं होते तो वो खुद को बेबस और मायूस महसूस करता है बैरूनी रवैयों में नाइंसाफ़ी रिश्तों में बेअतमादी या दूसरों की तरफ से मुसलसल तनकीद हमारे जज्बाती जज्बातीतहकाम को तोड़ देती है जब समाजी सपोर्ट के बजाय हमें मुस्तरद किए जाने का एहसास होता है तो तन्हाई और मायूसी कई गुना बढ़ जाती है और हम खुद को बेबस महसूस करने लगते हैं यहाँ ईमान का सहारा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि सिर्फ उसी से रूह और दिल को इस्तेकाम मिलता है सबसे पहले अल्लाह की रहमत पर उम्मीद ला तकन रहमत ही यानी अल्लाह की रहमत से मायूस न हो जाओ ये आयत हमें याद दिलाती है कि गलतियों के बावजूद अल्लाह की रहमत हर शय पर हावी रहती है तो आइए अब देखते हैं कि हम ईमान की क़त और मुस्बत दुनियावी रवैयों की दोहरी ताकत से जहनी दबाव और मायूसी के असरात को किस तरह ख़त्म करते हैं इस्लामी तालीमात में मगरबी तसवर के मेडिटेशन के बजाय तफक्कुर यानी गौरव फिक्र और तज्र यानी याद इलाही पर ज़ोर दिया गया है ये दोनों चीज़ें दिल और दिमाग को अल्लाह से जोड़कर सुकून देती हैं मायूसी और जहनी दबाव का सबसे बड़ा इलाज अल्लाह का ज़िक्र है ये दिल की बेचैनी को ख़त्म करता है और उसे इतमान देता है सूरत और सूरतराद की आयत नंबर अट्ठाईस में इरशाद बारी ताला है अल्लाजीना आमनु व ततमुलूब हम बेजिक्राहि अला बज़िक्रा तथ्मलूब ये वो लोग हैं जो ईमान लाए और उनके दिल अल्लाह के ज़िक्र से इत्मीनान हासिल करते हैं खबरदार सुन लो अल्लाह के ज़िक्र से ही दिलों को इत्मीनान हासिल होता है तस्बीहात यानी अल्हम्दुलिल्लाह और अल्लाहु अकबर दरुज शरीफ और अस्तफार का मामूल बनाना ही सबसे बड़ा मुराकबा है कायनात में गौर तफक्कुर दरअसल अल्लाह की तखलीक कायनात और अपनी जिंदगी के मकासद पर गहरी सोच और विचार का नाम है ये अमल इंसान को उसके मामूली मसाइल से निकाल कर रब की अजमत से जोड़ता है अल्लाह ताला फरमाता है सूरतुल आलिमरान आयत नंबर एक सौ खलकिस समावाती वी वख तिलाफिली वन नहारी लाआयातिन लूल अलबाब बेशक आसमानों और जमीन की पैदाइश में और रात और दिन के एक दूसरे के पीछे आने जाने में अकल वालों के लिए निशानियाँ हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मायूसी के आलम में अपने सहाबा और उम्मत को हमेशा सब्र और अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा यानी तवक्कुल का रास्ता दिखाया सही मुस्लिम में हदीस नंबर 2999 में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मोमिन का मामला भी अजीब है उसका हर मामला उसके लिए खैर होता है और ये बात मोमिन के सिवा किसी और को हासिल नहीं होती अगर उसे खुशहाली हासिल होती है तो वो शुक्र करता है और वो उसके लिए बेहतर होता है। और अगर उसे कोई तकलीफ पहुंचती है तो वो सब्र करता है और वो भी उसके लिए बेहतर होता है ये हदीस हमें ये सिखाती है कि हर हालत यानी अच्छी हो या बुरी अल्लाह पर कामिल यकीन रखना ही मायूसी से बचने का मौसर तरीन रास्ता है मायूसी की तारीकी से निकलने के लिए कुरान और सुन्नत की रोशनी में सबसे मौसर मुराकबा ये है कि इंसान अल्लाह की रहमत से कभी ना नाउमीद ना हो यानी ला तखन तो इलाही को दिल की गज़ा बनाए यानी दिल को सुकून सिर्फ इसी से मिलता है तकलीफ को सब्र के साथ कबूल करे और समझे कि हर मुश्किल में कोई ना कोई बेहतरी छुपी होती है कायनात में गौर फिक्र यानी तफक्कुर करके अपने रब की अज़मत को पहचाने इन तरीक़ों पर अमल करना ही दर हकीकत एक ऐसा रूहानी मुराकबा है जो हमें हर तरह की मायूसी से निजात दिलाकर दिलों में हकीकी इत्मीनान पैदा करता है आज के दौर में जब हम सब ज़ेनी सुकून और अल्लाह के तरब की तलाश में हैं तो अक्सर हम ये भूल जाते हैं कि दर्जात की बुलंदी का असल राज कहां छुपा है हम नफलें तो पढ़ते हैं जिक्र तस्बी का अहतमाम भी करते हैं लेकिन क्या हमने कभी सोचा कि हमारी इन तमाम नफली इबादत की कबूलियत का इहिसार किस चीज़ पर है मेरी बात ग़ौर से सुने और समझें जो मैं आपको बताना चाह रही हूँ इस्लामी इबादात का निज़ाम दो बुनियादी हिस्सों पर मुश्तमिल इबादात, इबादात।, इबादात हैं जो अल्लाह की तरफ से लाजिम हैं, जिनका तर्क करना गुनाहे कबीरा है जैसे पांच वक्त की नमाज रोजा जक़ात और हज नफली इबादत वो इजाफ़ी नकियाँ हैं जो तकर्रब इलाही के लिए की जाती हैं नफली इबादत की कबूलीत और अहमियत का इसार बरह रास्त फ़रज़ की अदायगी पर है कुरानी मजीद ने वाज तौर पर वो अहकाम नाजिल किए जो फराइज का दर्जा रखते हैं जैसे नमाज क़ायम करना ज़क़़त अदा करना और रोज़े रखना इन फ़रज़ को तर्क करके नफली इबादत में मशगूल होना ऐसे ही है जैसे इमारत की बुनियाद खोखली हो और आप छत को सजा रहे हो अल्लाह ताला ने कुरान में मुख्तल मुकामात पर ईमान के बाद सबसे ज्यादा जोर सलात यानी नमाज और जक़ात पर दिया कुरान का यह हुक्म बुनियादी ढांचे को मजबूत करने की तरफ इशारा करता है जिसके बगैर तमाम नफली मशक्क़त बेमानी हो सकती है जब इंसान पर मायूसी के बादल गहरे हो जाते हैं तो वो अक्सर इस शदीद जहनी बोझ से निकलने के लिए गलत रास्तों की तरफ मायल हो जाता है ये वो नाजुक वक्त होता है जब शैतान की हर चाल कामयाब दिखाई देती है और इंसान हकीकी शिफा की राह को भुला देता है इस आलम में बाज लोग हकीकी मदद की तलाश के बजाय आसान हल्के धोखे फरीब में आ जाते हैं वो ऐसे रास्तों का इंतखब करते हैं जहां वहम और गुमान का तस्वर पाया जाता है जिसका नतीजा माली नुकसान और गुमराही के सिवा कुछ नहीं सबसे बड़ा अलमिया ये है कि जब गम और दबाव मेंटल डिस्ट्रेस अपनी इंतहा को पहुंच जाते हैं तो शैतान इंसान को अल्लाह की रहमत से मुकमल मायूस करके ज़िंदगी को ख़त्म कर देने के गुमराह गुमराहकन ख्याल को खूबसूरत बनाकर पेश करता है इंसान जब शदीद मायूसी और जहनी दबाव में मुबतला होता है तो वो लॉजिक यानी मनतक की दुनिया से बाहर निकल चुका होता है उस वक्त उसके जहन में सिर्फ एक ही ख्याल हावी होता है नाबिल बर्दाश्त जज्बाती दर्द और बोझ से निकलने का वाद और फौरी रास्ता दुनिया से फरार ऐसे इंसान के अंदर से उम्मीद का जज्बा खत्म हो चुका होता है और उसे लगता है कि हालात कभी नहीं बदलेंगे अगर कोई शख्स किसी बड़ी गलती या नाकामी से गुजर रहा हो तो वो खुद को सज़ा देने या नदामत से छुटकारा पाने के लिए भी इंतहाई कदम उठा लेता है मगर ये तमाम तारीख ख्याल तन्हाई और फरार की ख्वाहिश दरअसल शैतान का आखिरी बार और गुमराह कन वस है सूर्य नसा की उनतीसवीं आयत में अल्लाह ताला का वाज फरमान मौजूद है वला तख्तुलफ सकुम इन काना बिकुम रहीम जिसका तर्जुमा है अपनी जानों को हलाक ना करो बेशक अल्लाह तुम पर बहुत मेहरबान है याद रखिए अल्लाह की तरफ से कोई भी आज़माइश इतनी बड़ी नहीं होती कि उसकी रहमत पर पर्दा डाल सके ये वो लम्हा है जब हमें सब्र दुआ और सही रहनुमाई के जरिए अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लेना चाहिए हमारा इखलाकी और इस्लामी फरीजा है कि हम ऐसे लोगों को नज़रअंदाज करने के बजाय उनके साथ नरमी का बर्ताव करें उनको तनहा महसूस न होने दें, उनकी मदद को यकीनी बनाएं, क्योंकि किसी इंसान को उसके आमालों की सजा समझ के तनहा छोड़ देना मसले का हल नहीं बल्कि उसे तबाही की तरफ धकेल देना है इसलिए किसी भी शख्स के केमाल की बिना पर उसे हकीर ना समझे और ना ही अपने आप को उससे अफजल समझे याद रखिए अल्लाह ही दिलों के भेद जानने वाला और नियतों का हिसाब लेने वाला है अल्लाह ताला हमारे नबी करीम सफ बयान करते हुए सूरतिया आयत एक सौ सात में फरमाता है और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर ही भेजा है जिस नबी को अल्लाह ने सिर्फ रहमत बनाकर भेजा उन्होंने तो अपने बदतरीन मुखालफिन और कुफार के साथ भी शफक़त और हमदर्दी का सलूक किया हमारा काम सिर्फ भलाई का हुक्म देना सब्र की तलकिन करना और रहमत का हाथ बढ़ाना है क्योंकि अल्लाह के नज़दीक आफियत और हिदायत से उसी को मिलती है जो दूसरों की गलतियों पर पर्दा डालता है और माफी का रास्ता खोलता है याद रखें मायूसी और जहनी दबाव एक गहरी खाई जरूर है मगर वो कभी भी आपका मुकद्दर नहीं है आप इस खाई से निकल सकते हैं और निकलना आपका हक है दुनियावी लिहाज से आज ही अपनी जाती खामियों को पहचानें गैर हकीकी तवक्कुआत का बोझ अपने कंधों से उतारें और सिर्फ उन चीज़ों पर तवज्जो मरकूज़ करें जिन्हें आप बदल सकते हैं अपना मवाज़ना दूसरों की कमज़ोरी या खूबियों से करना छोड़ दें क्योंकि आपकी ज़िंदगी की कहानी अनमोल और मुनफरद है अपनी सोच को मस्बत बनाएं और हर बात में रोशन पहलू तलाश करें और रूहानी लिहाज से अपना आखिरी सहारा और सबसे बड़ी ताकत पहचानें मुश्किल तरीन हालात में भी अल्लाह की रहमत से मुँह न मोड़ें अपना हर काम हर फिक्र और हर मसला उस जात के हवाले कर दें जो हर चीज़ पर कादिर है इलाही को अपनी सांसों में शामिल करें क्योंकि ये सिर्फ़ एक इबादत नहीं बल्कि दिल को हकीकी पायदार और अटूट इत्मीनान अता करने वाला सबसे बड़ा मुराकबा है अपने दिल में ये यकीन मज़बूत कर लें कि आप तन्हा नहीं हैं आपके साथ आपका रब है ये दुनियावी और ईमानी तवाजन ही आपको हर किस्म की मायूसी से आज़ाद करके एक कामयाब और पुरसकून जिंदगी की तरफ़ ले जाएगा लिहाजा आइए आज से ही शुक्रगुजारी, शुक्रगुज़ारीब्र और ईमान की ताक़त को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। अपने मसाइल को अल्लाह के सुपुर्द करके आगे बढ़ें क्योंकि अल्लाह का वादा है और अल्लाह का वादा हमेशा सच्चा होता है ये यकीन पुख्ता कर लें कि आप अकेले नहीं हैं और हर सख्ती के बाद एक बड़ी आसानी मुंतजर है सूरत शर्ख के आयत नंबर पांच और छ में अल्लाह का वादा है इना माल उसीरी युसरन जिसका तर्जुमा है पस बेशक हर मुश्किल के साथ आसानी है बेशक हर मुश्किल के साथ आसानी है अल्लाह हमें जहनी और क़लबी सकून अता फ़रमाए और हर हाल में अपना शुक्रगुज़ार बनाए और हमारे वालदेन की और हमारी और तमाम उम्मत मुहम्मदिया की दुनिया आख़िरत की मंजिलों को आसान फरमाए आमीन अपनी मेज़बान शहला नाज को इजाज़त दीजिए और इस बासद इल्म को दूसरों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें ताकि आप भी सदकर जारिया के इस अजीम ख़ैर में शामिल हो सकें और ये इल्म आपके लिए भी हमेशा अजर का बायस बने आमीन आमीन